दोस्तों लंबू इस लड़की को देख रही होती है और तभी लंबू लड़की को किस देने के लिए इशारा करने लगती है। तभी लड़की कुर्सी से उतर कर आने लगती है और लड़की भी इम्प्रेस होकर लंबू को किस दे देती है और लड़की के साथ लंबू चले जाते हैं। बट यहाँ देखकर ये लड़का भी दूसरे लड़की को हाय बाय बोलने लगते हैं और लड़की आइसक्रीम खा रही होती है। तभी उधर से पैसे लेने के लिए मोटू आता है और लड़का लड़की को देखकर मोटू को अपने पास बुलाता है और लड़की का पैसा खुद ही दे देता है। और लास्ट में जो होने वाला है वहाँ देखकर आप भी लड़के का फैन हो जाएंगे। बट भोलेनाथ से हम यही प्रार्थना करते हैं जो इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे, उसकी हर सपना पूरी हो जाए और उसके माता पिता की उम्र 100 साल बढ़ जाए। अपने माता पिता के लिए एक सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं दोस्तों। पर जैसे ही लड़की चश्मा पहनकर लाठी को खोजने लगती है, देखकर लड़का भी हैरान हो जाता है क्योंकि लड़की अंधी होती है।